हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आमिर खान और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाइमर के बारे में, जो कि पहले के ज़माने में कौन सा टाइमर आता था और आज के टाइम पर कौन सा टाइमर आ रहा है। जैसा कि आप ये टाइमर देख रहे हो, ये बिल्कुल स्पेशलिस्ट है, लेकिन लोग इसकी वायरिंग को काफ़ी भारी में ले लेते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट काम लगता है, लेकिन इतना डिफ़िकल्ट काम नहीं है। और पहले के ज़माने में क्या होता था, ये एनालॉग टाइमर मीटर आता था। इसके अंदर क्या होता है, बिल्कुल सिंपल वायरिंग होती है। जैसा कि मैंने एक पिछली वीडियो के अंदर सारी चीज़ बताई है कि टाइमर का कनेक्शन कैसे होता है, तो नीचे लिंक है और ऊपर आई कार्ड आने वाला है, उसके अंदर आप जाके देख सकते हो। वॉशिंग मशीन की प्रैक्टिकली वायरिंग मैंने सिखाई है और काफ़ी लोगों को वो वीडियो पसंद भी आई है। लेकिन उसके अंदर मैंने ये टाइमर लगाया है पुराने ज़माने का, लेकिन आज की वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं न्यू टाइमर के बारे में, जो कि आज के टाइम पर आता है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं हमें इसके वायरिंग को किस तरह से समझ में आता है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। पहले मैं आप लोगों को इन दोनों टाइमरों की डिफरेंट बता देता हूं, आखिर ये टाइमर क्या करता है और ये टाइमर क्या करता है। हालांकि होते तो दोनों एक ही है, लेकिन इन दोनों में फ़र्क क्या होता है। सबसे पहली बात ये है कि हम इस टाइमर को ऑन कर देते हैं। जैसा कि आपको आवाज़ आ रही है, ये कुछ इस तरह से आवाज़ करती है। इसके अंदर एनालॉग भी यहाँ पर क्लॉक लगे हुए हैं, जो कि आप देख सकते हो। यहाँ पर इस तरह से ये ब्लिंक करते हैं और ये टाइमिंग घूमती है। लेकिन इसके अंदर क्या होता है कि जब लाइट चली जाती है तब भी ये चालू ही रहता है और अपना टाइम ख़त्म कर लेता है। यानी कि आप लाइट रहो या ना रहो, इसे आपने चालू कर दिया तो ये खुद ब खुद ऑटोमेटिकली पूरा टाइम ख़त्म कर देगी, चाहे आपकी मशीन चल रही हो या आपकी मशीन ना चले। लेकिन इस टाइमर के अंदर ये बात नहीं है। इस टाइमर के अंदर बात कुछ अलग ही है। यहाँ पीछे एक मोटर लगी हुई है, जो कि इलेक्ट्रिसिटी से ऑपरेटिंग होती है। अगर आपने इसकी टाइमर को ऑन कर दिया, मान लीजिए मैंने यहाँ पर इस टाइमर को ऑन कर दिया, तो यहाँ पर कोई भी आवाज़ नहीं आ रही। आपने सुन लिया, यहाँ पर कोई भी आवाज़ नहीं आ रही और ये चालू नहीं है। अभी इस कंडीशन में ये चालू नहीं है। अगर हम इसे जब तक कि इलेक्ट्रिसिटी पावर नहीं देंगे तब तक ये चालू नहीं होगा। यानी कि आपके घर के अंदर मान लीजिए लाइट है और आपने वॉशिंग मशीन को ऑन कर दिया। ऑन करने के बाद आपकी लाइट चली गई, यानी कि 10 मिनट मशीन चल गई और बाकी की लाइट चली गई, तो ये 10 मिनट के अंदर ये रुक जाएगा। लेकिन इस टाइमर के अंदर क्या होगा, आपने 15 मिनट की सेटिंग इसके अंदर कर दी और लाइट चली गई, 10 मिनट मशीन चल गई और लाइट चली गई, तब भी ये बिल्कुल पूरा बंद हो जाएगा। लाइट आने पर ये ऑफ हो जाएगा। लेकिन ये चीज़ वो नहीं है। ये लाइट जाने पर ये टाइमर भी रुक जाता है और मशीन भी रुक जाती है, और लाइट वापस आने के बाद ये टाइमर भी चलने लग जाता है और मोटर भी चलने लग जाती है। तो इसकी वायरिंग की भी अगर हम बात कर लें, लेकिन इसके अंदर आप सोच रहे हो यहाँ पर दो सिलेक्शन क्यों लगे हुए हैं। यहाँ पर एक तो होता है टाइमर और ये भी टाइमर ही होता है। ये नॉर्मल होता है, ये अलग टाइमर होता है। इसके बारे में अभी बताएंगे आपको बोलने से तो ये टाइमर समझ में नहीं आएगा। इसका एक प्रैक्टिकली मैं वॉशिंग मशीन के अंदर समझाऊंगा, जो कि आप वीडियो देखते जाएं और अंत तक वीडियो देखना पड़ेगा। तभी मैं आपको ये चीज़ एक लास्ट में समझाऊंगा कि ये चीज़ होती क्या है आखिर। एक टाइमर की सिलेक्शन होती है जब आप मशीन चलते समय भी आप मशीन के अंदर हाथ डाल सकते हो, जैसा कि आप यहाँ पर लोगो देख रहे हो। और यहाँ पर इस साइड में अगर आप सिलेक्शन कर दोगे उसका, तो यहाँ पर क्या होगा कि मोटर चलेगी और यहाँ पर हम हाथ भी नहीं डाल सकते मशीन के अंदर। और यहाँ पर होता है नॉर्मल, जो कि बराबर टाइमिंग पर चलता है। इसकी एक प्रैक्टिकल भी आपको दिखाएंगे। पहले के टाइमर में और अभी के टाइमर में भी बिल्कुल सेम सिस्टम होता है, बिल्कुल ही ज़्यादा सेम सिस्टम होता है। ये बस ये सिस्टम इसके अंदर ये है कि ये इलेक्ट्रिसिटी से वर्क करता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर ये है फेज, ये है न्यूट्रल और ये है दो मोटर के, जो कि मैं आपको अभी लगा के दिखाता हूँ। अगर फिर भी आपको पता नहीं चल रहा है कि न्यूट्रल और फेज कैसे पता करें, तो आपको यहाँ पर 200 के ओहम पर आपको इसको सिलेक्शन कर लेना है, इस मीटर को। और यहाँ इसकी वायरिंग को 4 वायरिंग है, जिसके अंदर आप वाइट को तो बिल्कुल साइड में ही कर दीजिए, क्योंकि वायरिंग के अंदर वाइट वाला जो वायर होता है वो फेज होता है इसके अंदर।
कोई कोई मशीन के अंदर अलग अलग कलर होते हैं, लेकिन मैं अगर इन दो यहाँ पर इस ब्लू को और ये वाइट को मैं अगर ले लूँ तो यहाँ पर सिलेक्शन दिखाएगा 19K आ रहा है यहाँ पर। तो इसका मतलब ये है कि ये दो न्यूट्रल और फेज है, ये है न्यूट्रल, ये है फेज। इन दोनों को हम अगर प्लग इन कर दे तो यहाँ पर आपको ये चीज़ ऑपरेटिंग हो जाएगी। तो मैं इसे साइड करता हूँ, ये न्यूट्रल फेज हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये दो मोटर के हैं, इस पर कोई भी शो नहीं होना चाहिए। यहाँ पर ये दो मोटर वाले दिख रहे हैं इस साइड पर, इन दोनों की पोजीशन पर कोई भी शो नहीं होना चाहिए। अगर शो हो गया तो सर्किट खराब होया हुआ हो सकता है। और यहाँ पर आप देख सकते हो बिल्कुल भी शो नहीं करवा रहा है, इसका मतलब ये दोनों मोटर के वायर हैं। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको पूरी वर्किंग दिखाई थी, उसी तरह से इसमें भी कनेक्शन है। ऐसा नहीं है कि उसमें कनेक्शन अलग है और इसमें कनेक्शन अलग है, बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर बिल्कुल सिंपल सिस्टम है, आपको न्यूट्रल फेज का पता लगा लेना है, बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर ये दोनों कलर डिफरेंट नहीं होते हैं। और यहाँ मोटर के अंदर भी ये मोटर बंधी हुई है, जल गई थी, लेकिन आप कंपनी की मोटर लोगे तो उसके अंदर कलर के जो वायर आते हैं ये दोनों कलर के यही वायर आएंगे। यहाँ पर ये होगा न्यूट्रल और इसके अंदर ये जो प्लग इन कलर कर दीजिए और यहाँ पर बिल्कुल वायरिंग फाइनल हो चुकी है। और आपको वायरिंग की पूरी डिटेल देखनी है तो नीचे लिंक है मेरी वीडियो, वहाँ पर भी आप जाकर देख सकते हैं। आप सोच रहे होंगे ये दो वायर किस चीज़ के हैं। यहाँ पर इसके जो बजर होती है, जिस समय ये मोटर बंद होती है उस समय ये बजर हमें बता देता है कि आपकी मोटर का टाइम हो चुका है। मतलब यहाँ पर कपड़े धुल चुके हैं, 15 मिनट हो चुके हैं, मोटर बंद होने वाली है। तो आप आ जाइए, दोबारा आप चालू कर दीजिए। सिलेक्शन हमें बताएगा कि आपकी मोटर चालू है या बंद है, यहाँ पर हमें इंडिकेट कर देगा। अगर आपने टाइमर को 15 मिनट की सिलेक्शन पर कर दिया है, चलते चलते चलते, इस टाइमर की मैं खासियत बता रहा हूँ, चलते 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 12 मिनट हो गए हैं, ठीक है। यहाँ पर आकर के मशीन लाइट चली गई, लाइट जाने पर यहाँ पर ये जो टाइमर है ये रुक जाएगा, ये चलेगा नहीं, बिल्कुल भी नहीं चलेगा जब तक लाइट नहीं आएगी। और अगर लाइट आ गई तो दोबारा से आपकी मशीन चालू हो जाएगी। लेकिन जब ये अगर आपने इसके अंदर ये टाइमर लगा दिया तो आपकी अगर लाइट भी चली जाएगी तब भी ये वर्किंग करेगा। जैसा कि आपके सामने अभी लाइट जाने पर ये कर रहा है, ये वर्किंग प्रॉपरली अपने हिसाब से करता ही रहेगा। लेकिन ये जो लाइट जाने पर ये चीज़ नहीं होने वाली। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये सिलेक्शन है, ये सेंटर नॉर्मल पर जा रहा है और यहाँ साइड वाले सिलेक्शन पर जा रहा है। इसकी प्रैक्टिकल देखने के लिए आप तैयार हो जाइए। आपको मोटर दिखा देता हूँ इसके अंदर कौन सी मोटर है। जैसा कि हमारे एयर कंडीशनर के अंदर या कूलर के अंदर वो जो स्विंग करने वाली मोटर होती है, ये वही बिल्कुल ये वही मोटर होती है। और इसको आसान है चेंज करना, भी बिल्कुल आसान है। इसकी मोटर को बिल्कुल आसान तरीके से आप बाहर निकाल सकते हो। और ख़राब हो गई है तो मोटर दोबारा से ये चेंज भी हो सकती है। अब पता नहीं ये मार्केट के अंदर आपके यहाँ मिलेगी या नहीं मिलेगी, हमारे यहाँ मार्केट के अंदर मिल जाती है। ये एसी 220 वोल्ट पर काम करती है, 250 आरपीएम की इसकी आरपीएम है, रनिंग है। ये इसके अंदर सेट होने से यहाँ पर लाइट जब आती है तो ये मोटर घूमती है, ये ब्लेड घूमती है, यहाँ अंदर से सिलेक्शन होता है। आप इस तरह से सेट कर सकते हो। वॉशिंग मशीन का काम ज़्यादा हार्ड नहीं है, हम लोग हार्ड बना देते हैं, इतना हार्ड नहीं होता है। ये बिल्कुल सिस्टम सिंपल है। आप मेरी पिछली वीडियो के अंदर जाके देख सकते हो, मैंने पुराने टाइमर के अंदर बताया था वो वीडियो। लेकिन आपको यहाँ पर नया टाइमर जो होता है उसके अंदर भी बिल्कुल सेम वही सिस्टम होता है जो कि पुराने ज़माने के सिस्टम में होता था। इसके अंदर ज़्यादा कुछ सामान नहीं होता है, ये ब्लेड है। और यहाँ पर ये जो पत्तियाँ आप देख रहे हो, यही पत्तियाँ ऊपर नीचे, ये यहाँ पर टच होने से उल्टी मोटर घूम जाती है और यहाँ पर टच होने से सीधी मोटर घूम जाती है। कुछ इस तरह से यहाँ पर वर्किंग करता है। और ये जब यहाँ पर भिड़ने का और अटैच यहाँ इस साइड भिड़ने का और इस साइड भिड़ने से, इससे क्या होता है, हमारी जो मोटर की जो आरपीएम है वो कम ज़्यादा होती है। और यहाँ पर ये चक्रियाँ जो भी है यहाँ पर सब ये घूमती है छोटे मोटे इस छोटी सी मोटर के ज़रिए। तो इसलिए ये काम करता है इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर।
पूरा पुराना सिस्टम है, पुराने ज़माने में जो टाइमर आता था वही सिस्टम है, लेकिन इसके अंदर थोड़ी सी इस मोटर को बढ़ाने की वजह से यहाँ पर ये खर्चा ज़्यादा थोड़ा महंगा भी हो गया है, ये टाइमर महंगा भी आता है। और पुराने टाइम का जो सिस्टम है वही इसके अंदर है, ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है। वायरिंग के अंदर तो बिल्कुल भी फ़र्क नहीं है। इसको रिपेयरिंग करना भी बहुत आसान है। अगर मोटर ख़राब हो गई है तो सिर्फ इसकी मोटर ही ख़राब होती है, मोटर चेंज कर दो, चालू हो जाएगा आपका काम। इसकी टाइमिंग का फ़र्क आप देख सकते हैं। अब रुकने का टाइम कम ले रहा है। अब रुकने का टाइम ज़्यादा ले रहा है। ये है नॉर्मल। अब रुकने का और चलने का दोनों बराबर ले रहा है। चलिए दोस्तों चलते हैं, बाय।